मैं इन घर के सामने पार्टी करके भाग जाता हूँ, बदबू से वो लोग सो नहीं पाएगा। ये लो, ये लो, ये लो, मेरा काम तो हो गया। अरे मेरे घर के सामने कौन पार्टी करके भाग गया? बहुत बदबू आ रहा है, जल्दी से मिट्टी डाल देता हूँ। अरे मेरे घर के सामने भी पार्टी कर दिया, बहुत बदबू आ रहा है, मैं भी जल्दी से मिट्टी डाल देता हूँ। अरे मेरे घर के सामने किसने पार्टी कर दिया? रुको रुको दोस्तों, तुम सब लोग वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, मैं अभी सबक सिखाता हूँ उसको। अरे ये क्या, मेरा पार्टी तो मैं ही खा लिया।